अचार खाना किसे पसंद नहीं है पता है। रोटी का मज़ा दुगना हो जाता है जब साथ में टेस्टी चटाकेदार अचार हो। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मिर्ची, अदरक और लहसुन का अचार। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से धोकर पोंछ कर सुखा लिया है और अब रफली कट कर लेंगे। तो मिर्ची को सबसे पहले मैं रफली कट करूँगी और चॉपर में मैं इसे चॉप करूँगी और इसी तरह से मैं अदरक को भी रफली कट करूँगी और चॉपर पे चॉप कर लूँगी। तो एक ही बर्तन में हम सारी चीज़ों को निकाल लेंगे और अदरक चॉप करने के बाद अब लहसुन को भी सेम मैं इसी तरह से चॉप कर लूँगी। तो सारी चीज़ें आपने देखी है मैंने कितनी बारीक-बारीक चंक्स मतलब चॉप किए हैं। मसालों में सूखा साबुत धनिया, जीरा, सौंफ, सरसों और थोड़ा-सा मेथी दाने को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे और इसे ठंडा करके हम दरदरा पीस लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में। और एक तरफ सरसों के तेल को हम अच्छा-सा गरम करेंगे जब तक तेल में से धुआँ नहीं आ जाता। अब अचार में मसाले डालेंगे, नमक, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा-सा विनेगर डालेंगे और मसाला जो हमने पीसा वो डाल के हम तेल डाल देंगे गरमा-गरम। बढ़िया से टेस्टी अचार हमारा बन के तैयार।